अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। गाड़ी के अंदर से ना टक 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 की आवाजें पूरे सस्पेंशन से आ रही थी। जब मैंने गाड़ी को चेक किया तो इसका आपको चेक करवाते हैं, इधर आए जरा। इसका जो ये स्टीयरिंग है ना कंघी, इसकी आवाज थी। जरा अभी मैं इसका मैंने बूट उतारा है। टक जरा अभी करें, मूव करें इसको, स्टीयरिंग को। ये इसके अंदर से आवाज आना शुरू हो गई है। इसके अंदर ना पानी चला गया है स्टीयरिंग के अंदर, जिसकी वजह से ये टक टक कर रहा है। अभी इसका बुश भी खराब है, देखें ऊपर नीचे हो रहा है स्टीयरिंग। अगर आपकी गाड़ी के साथ कोई ऐसा मामला है तो आप अपनी गाड़ी के स्टीयरिंग को खुलवाएं, इसको रिपेयर करवाएं और गाड़ी को ओके करके चलाएं। अल शीफ ऑटो केयर।